इलेक्ट्रोहोम्योपैथी, हिचकी आना, हिकअप, क्या आपको बार-बार हिचकी आ रही है? इसे अंधविश्वास से न जोड़ें कि आपको कोई याद कर रहा है। यह हमारे शरीर के अंगों का रोग है। कारण फेफड़ों के नीचे डायफ्राम का सही कार्य नहीं करना, स्टोमक, लीवर, किडनी और ब्रेन से संबंधित डिजीज होना। ये ट्रीटमेंट आर और वाई को नर्व पॉइंट 5, 6, 7 पर लगावें और S1 की 10 गोली और W की 10 बूंद आपको शीघ्र पिलावें, हिचकी रुक जाएगी।